भाई फ्री फायर इंडिया आ गया भाई, आ गया। और ये लोग बड़े बड़े क्रिएटर भाई ट्री शूट पे जा रहे हैं, फ्री फायर इंडिया का ट्रेलर करके शूट हो रहा है। मतलब भाई इतना ज्यादा हो रहा है 2 दिन से ये, और वो सब गाइस सिर्फ और सिर्फ इस क्लिप की वजह से। पहले एक बार आप ये क्लिप देखो। ये क्या एक्शन कर रहे हो तुम, एक और बार करो। ये फ्री फायर वापस आने का एक्शन है। अरे और भाई सच में यार इस क्लिप पे भाई ऐसा लग भी रहा है, लेकिन भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब भाई बात आती है फिर ये लोग कहाँ जा रहे हैं। और मैं आपको एक और बात बता दूं, ये सिर्फ इतने क्रिएटर नहीं है, और भी बहुत सारे क्रिएटर इकट्ठा होने वाले हैं। लेकिन अब बात आती है भाई फिर कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं। You are a good question. तो भाई ये लोग जा रहे हैं लखनऊ। क्यों जा रहे हैं? क्योंकि फ्री फायर के मॉडरेटर की शादी है, वहां पे जा रहे हैं। और बस ये बात है भाई, इतनी हेरा फेरी।